Come to number three. क्या दिया आपको? The Union Transport Company has been given a 20-kilometer long route to ply a bus. The Union Transport Company has been given a 20-kilometer long route to ply a bus. The bus cost the company rupees 1 lakh. It has been insured at 3% per annum. The annual road tax amounts to rupees 2000. Garage rent rupees 400 per month. Annual repair is estimated to cost rupees 2360. And the bus is likely to last for 5 years. The salary of the driver and the conductor is rupees 600 and rupees 200 per month respectively. In addition to 10% of taking as commission to be shared equally by them. Kya milega conductor and driver ko? The salary of the driver and conductor is rupees 600 and 200 per month respectively. In addition to 10% of taking as commission to be shared equally by them. Now 10% of taking मतलब जो कुछ भी taking मतलब total fare charges. तो जितना भी fare charges आपको मिलेगा उसका 10% driver and conductor को as a commission करके दिया जाएगा. मतलब उनको salary तो मिलेगी ही मिलेगी plus जो कुछ भी आपका total fare charges मिलेगा ना passenger से उसका 10% इन दोनों में equally distribute किया जाएगा. The manager salary is rupees 1400 per month and stationery will cost rupees 100 per month. Petrol and oil cost rupees 50 per 100 kilometer, rupees 50 per 100 kilometer. The bus will make 3 round trips per day. The bus will make 3 round trip. Round trip matlab jayegi and aayegi, to and fro. Theek hai? The bus will make 3 round trips per day, carrying on an average 40 passengers in each trip. To jab bhi bus jayegi, to usme 40 passengers hamesha rahenge. Assuming 15% profit on taking, and that the bus will ply on an average 25 days in a month. Assuming 15% profit of taking. Taking matlab total fare charges. Sales. Is case mein aap bol sakte. Usko sales nahi kahenge. Here it will be fare charges. Matlab aapka revenue. Assuming 15% profit on taking and that the bus will ply on an average 25 days in a month. Prepare operating cost statement on a full year basis. Prepare operating cost statement on full year basis and also calculate the bus fare to be charged from each passenger per kilometer. What you have to prepare is operating cost statement on a full year basis. Ab yahan par kuch cost aapko monthly diye, kuch yearly di hogi, shayad se kuch quarterly di hogi. You have to convert all the cost on a yearly basis. To sabse pehle to jitni aapki total cost aayegi wo aapko cost find out karni hai. Then in that cost add your profit and get the total fare charges. So kul milakar total fare charges kitne chahiye wo pehle find out kar le. Wo find out karne ke baad then find out what is the total passenger kilometer. To gaadi mein 40 passenger hai, distance kitna hai gaadi ka daily? It is 20 kilometer na. Gaadi 20 kilometer jayegi one way, wapas aayegi. So 20 into 2 40 kilometer. Aisa din mein 3 baar chalega, ऐसा महीने में 25 दिन चलेगा, ऐसे साल के 12 महीने चलेगा. एंड एवरी टाइम देयर आर 40 पैसेंजर्स. आपको विजुलाइज करते आना चाहिए, आंकड़े मत कीजिए कुछ, जो विजुलाइज कीजिए सिर्फ. ठीक है? सो पहले आपको देन यू हैव टू फाइंड आउट योर पैसेंजर किलोमीटर्स एंड फिर जो टोटल फेयर चार्जेस आएगा डिवाइडेड बाय पैसेंजर किलोमीटर, यू विल गेट द आंसर. यस. सो पहले बनाइए आप operating cost statement. अब उसमें कुछ 10% commission, 15% profit on sales, on things दिए, उसका भी ध्यान रखना है आपको. So here operating cost statement. Particulars और amount का एक column sufficient है. मैंने साथ साथ में लिखना है आपको भी. हाँ,
अब देखिए पहले कॉस्ट में क्या क्या आता है, एक एक को एनालाइज करते चलिए. द यूनियन ट्रांसपोर्ट कंपनी हैज बीन गिवन अ 20 किलोमीटर लॉन्ग रूट टू प्लाई अ बस. द बस कॉस्ट द कंपनी रुपीज 1 लाख. बस की कॉस्ट 1 लाख रुपए. इससे ये इंफॉर्मेशन किसके काम के लिए आपको? डेप्रिसिएशन. तो उसमें क्या दिया आगे? इट हैज बीन इंश्योर्ड एट 3% पर एनम. द एनुअल रोड टैक्स 2000. गैरेज रेंट 400 पर मंथ. एनुअल रिपेयर इज 2360. उसका कहीं ना कहीं आपको कहा दिया आपको? हाँ, एंड फर्स्ट पैराग्राफ की लास्ट लाइन. एंड द बस इज लाइकली टू लास्ट फॉर 5 ईयर्स. मतलब 5 साल के. कुछ रेसिडुअल वैल्यू है क्या उसकी? स्क्रैप वैल्यू, भंगार, कुछ नहीं है. सो राइट डाउन डेप्रिसिएशन ऑफ बस. नंबर 1, डेप्रिसिएशन ऑफ बस ब्रैकेट में कीजिए ₹1 लाख डिवाइडेड बाय 5 ईयर्स. ₹20,000. इस आपको कॉस्ट ईयरली बेसिस पर फाइंड आउट करनी है. सो टेक ऑल द कॉस्ट ऑन ईयरली बेसिस. देन द बस कॉस्ट द कंपनी ₹1 लाख. ये हो गया ना आप सबका. इट हैज बीन इंश्योर्ड एट 3% पर एनम. मतलब इंश्योरेंस एक्सपेंसेस कितना आपका? जितनी बस की कॉस्ट है 1 लाख, उसका 3%, दैट इज 3,000. सो राइट डाउन नंबर 2, बस इंश्योरेंस. बस इंश्योरेंस ब्रैकेट में 1 लाख इंटू 3%, 3,000. द एनुअल रोड टैक्स 2,000. रोड टैक्स देते ही आपको एनुअल दिया हुआ है ₹2,000. देन गैरेज रेंट ₹400 पर मंथ. सो गाड़ी जहां पर पार्क की जाएगी, दैट इज अ गैरेज, उसका पर मंथ रेंट है आपका 400. सो 400 इंटू 12 करना पड़ेगा. नंबर 4, गैरेज रेंट, इट इज 400 इंटू 12 मंथ, ₹4,800. देन एनुअल रिपेयर इज एस्टिमेटेड टू कॉस्ट 2,360. सो रिपेयर, रिपेयर्स एंड मेंटेनेंस, इट इज डायरेक्टली एनुअल फिगर दी है आपको. सो डायरेक्टली ले लीजिए 2,360. एंड द बस इज लाइकली टू लास्ट फॉर 5 ईयर. तो हमने ऑलरेडी डेप्रिसिएशन के लिए वो कंसिडर किया है. द सैलरी ऑफ द ड्राइवर एंड कंडक्टर इज ₹600 एंड ₹200 पर मंथ रिस्पेक्टिवली. इन एडिशन टू 10% ऑफ टेकिंग एज कमीशन टू बी शेयर्ड इक्वली बाय देम. ठीक है, कमीशन बाद में देख लेंगे, लेकिन अभी सैलरी तो ले लेते हैं यहां पर. नंबर 6, सैलरी टू ड्राइवर एंड कंडक्टर. देखिए ड्राइवर की सैलरी कितनी है? 600. कंडक्टर की सैलरी कितनी है? 200. इसका मतलब मंथली टोटल हो गया 800 इंटू 12 इंटू 12 मंथ. सो 800 इंटू 12 9,600. नाउ दे आर एंटाइटल फॉर कमीशन. उसको हम बाद में वर्किंग कर लेंगे. द मैनेजर सैलरी इज 1400 पर मंथ. ठीक है, मैनेजर सैलरी, मैनेजर सैलरी 1400 इंटू 12 मंथ 16,800. स्टेशनरी विल कॉस्ट ₹100 पर मंथ. सो स्टेशनरी ₹100 पर मंथ. सो इट इज 100 इंटू 12 मंथ 1200. पेट्रोल एंड ऑयल कॉस्ट ₹50 पर 100 किलोमीटर. द बस पेट्रोल एंड ऑयल कॉस्ट ₹50 पर 100 किलोमीटर. पर 100 किलोमीटर इट इज ₹50. मतलब 50 पैसे पर किलोमीटर वीकेंड से. तो पहले आपको क्या फाइंड आउट करना पड़ेगा? टोटल
किलोमीटर कितना आपका, टोटल किलोमीटर आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा, है ना. सो हियर अगेन से नंबर 9, ऑयल एंड डीजल कॉस्ट. नाउ सी दैट, ऑयल एंड डीजल पेट्रोल क्या दिया, पेट्रोल एंड ऑयल है. अब आपको पहले ये फाइंड आउट करना होगा कि गाड़ी का टोटल किलोमीटर कितना है. आई एम नॉट सेइंग पैसेंजर किलोमीटर, हाँ ओनली किलोमीटर. अब उसके लिए क्या दिया, बिल्कुल स्टार्टिंग में दिया था, यूनियन ट्रांसपोर्ट कंपनी हैज बीन गिवन अ 20 किलोमीटर लॉन्ग रूट टू प्लाई अ बस. देन मतलब डिस्टेंस आपका 20 किलोमीटर है. अब थर्ड लास्ट लाइन देखिए प्रॉब्लम की, अज्यूमिंग 15% प्रॉफिट ऑन टेकिंग एंड दैट द बस विल प्लाई ऑन एन एवरेज 25 डेज इन अ मंथ, प्रिपेयर ऑपरेटिंग कॉस्ट स्टेटमेंट ऑन अ फुल ईयर बेसिस. ओके, तो राउंड थ्री राउंड ट्रिप्स दिया था ना स्टार्टिंग को. हाँ, फोर्थ लास्ट लाइन थी वो, सेकेंड पैरा की, द बस विल मेक थ्री राउंड ट्रिप्स पर डे कैरिंग ऑन एन एवरेज 40 पैसेंजर्स. मतलब तीन राउंड ट्रिप होगी. इसका मतलब सबसे पहले तो 20 किलोमीटर आप जाएंगे राउंड ट्रिप, इसलिए मल्टीप्लाई बाय टू, ऐसा तीन बार, सो इनटू थ्री ट्रिप्स. ऐसा महीने में कितने दिन, 25 डेज. ऐसा साल भर चलता रहेगा इनटू 12 मंथ. ये जो कुछ भी आपका डिस्टेंस आएगा, फॉर दिस डिस्टेंस रुपीज 50 फॉर 100 किलोमीटर. चेक कर लीजिए कितना आता ही है, 20 इंटू 2 इंटू 3 ट्रिप्स इंटू 25 डेज इंटू 12 मंथ. आंसर इज 18,000. राइट डाउन. गाड़ी 20 किलोमीटर गई वापस आई, सो 20 इंटू 20 नहीं करने का, तुम्हारा भरोसा नहीं, कुछ भी करके रखेंगे. 20 किलोमीटर गई 20 किलोमीटर आई, सो 20 इंटू 2, ये सब कुछ तीन बार हुआ एक दिन में. ऐसे 25 दिन तक चलते रहा, ऐसे 12 महीने चला. गॉट इट, दिस इज 18,000. देन मैनेजर सैलरी होगी, पेट्रोल एंड ऑयल कॉस्ट भी 50 पर 100 गुना. द बस विल मेक थ्री राउंड ट्रिप्स पर डे कैरिंग ऑन एन एवरेज 40 पैसेंजर्स इन ईच ट्रिप, अज्यूमिंग 15% प्रॉफिट ऑन टेकिंग एंड दैट बस विल प्लाई ऑन एन एवरेज 25 डेज इन अ मंथ, प्रिपेयर ऑपरेटिंग कॉस्ट स्टेटमेंट एंड फाइंड आउट द बस फेयर टू बी चार्ज फ्रॉम ईच पैसेंजर किलोमीटर. अब देखिए हमें क्या करना है, हमें जो कुछ भी हमारी कॉस्ट है, अभी तो कॉस्ट में हमें उस ड्राइवर और कंडक्टर का कमीशन है वो देखना है कितना है, प्लस वो कमीशन, प्लस हमारा 15% प्रॉफिट ऑन टेकिंग, मतलब ऑन टोटल फेयर चार्जेस वो ऐड करना है, सो दैट विल गेट दी टोटल फेयर चार्जेस. इज दिस क्लियर? ओके, अभी आप लिखिए मत, मुझे बताइए दिस इज दी टोटल कॉस्ट अदर देन ड्राइवर कंडक्टर कमीशन 77,760. अभी इसमें हमें और क्या ऐड होना बाकी है, अब तक कमीशन ऐड होना बाकी है, कमीशन ऐड होगा, प्रॉफिट ऐड होगा, कमीशन ऐड होगा विल गेट द टोटल कॉस्ट, प्रॉफिट ऐड होगा हमें मिलेगा टोटल फेयर चार्जेस. ठीक है, अच्छा ये कमीशन, कमीशन और जो प्रॉफिट है, इट इज दैट कमीशन इज 10% ऑफ टेकिंग एंड प्रॉफिट इज 15% ऑन टेकिंग. इसका मतलब कुल मिलाकर 25% ऑन टेकिंग. सो एक मिनट, अब देखिए जरा समझो, लेट्स लेट टोटल फेयर चार्जेस इज 100. टोटल फेयर चार्जेस अगर मेरा 100 है तो देयरफॉर कमीशन टू ड्राइवर एंड कंडक्टर कितना होगा, इट इज 10
अरे 10% ऑफ 100 आएगा ना, अब मैं टोटल फेयर चार्जेस, फेयर चार्जेस मतलब भी टेकिंग, गॉट इट? देयरफॉर प्रॉफिट कितना होगा? प्रॉफिट विल बी अगेन जो टेकिंग है उसका 15%, मतलब अगर 100 मेरा टेकिंग है तो प्रॉफिट कितना है? 15. इसका मतलब टोटल फेयर चार्जेस में से कमीशन और प्रॉफिट लेस कर दो, सो व्हाट इज माय नेट कॉस्ट? देयरफॉर नेट कॉस्ट इज 75. तो वही जो इवन 100 माइनस 10 माइनस 15, स्टैंडर्ड लैंग्वेज में आई कैन से 75 इज माय कॉस्ट, 15 इज माय प्रॉफिट, 10 इज माय कमीशन एंड टोटल फेयर चार्जेस टेकिंग इज 100. गॉट इट? सो दिस 75 इज नथिंग बट दिस 77,760. आर गेटिंग? अब इसमें हम लोग क्या करेंगे सिर्फ, देयरफॉर अब ये जो 10 है ना, ये इस 100 का 10% है, तो ये इसका कितना है, और ये 15 जो इस 100 का 15% है वो इस 75 का कितना परसेंट है, ये फाइंड आउट कीजिए. आर गेटिंग हियर? क्योंकि हमें टोटल फेयर चार्ज तो हमको पता नहीं है, बट स्टैंडर्ड इंफॉर्मेशन ही है हमारी. आप बात समझ रहे? देयरफॉर आई कैन से, देयरफॉर परसेंटेज ऑफ कमीशन टू नेट कॉस्ट, व्हाट इज माय कमीशन? 10. व्हाट इज माय नेट कॉस्ट? 75 इंटू 100, 13.33%. देयरफॉर परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट टू नेट कॉस्ट इज, प्रॉफिट कितना हमारा? 15. व्हाट इज द नेट कॉस्ट? 75 इंटू 100, 20%. इज दिस क्लियर? समझ में आ गया? सो नेट कॉस्ट का 13.33% इज माय कमीशन टू ड्राइवर एंड कंडक्टर, एंड नेट कॉस्ट का 20% इज माय प्रॉफिट. सो हियर आई कैन से, अब वो लिख लीजिए, फिर आगे साथ में लिखते हैं. गिदरिंग वर्किंग नोट. अब एक काम करिए, इसके नीचे आप एक 8-10 लाइन छोड़ दीजिए, पहले 8-10 लाइन छोड़ दीजिए, देन राइट ऑन दिस वर्किंग नोट, परसेंटेज ऑफ कमीशन एंड प्रॉफिट टू नेट कॉस्ट. परसेंटेज ऑफ कमीशन एंड प्रॉफिट टू नेट कॉस्ट. क्लियर है?
अब देखिए एक सिंपल सी बात है, अगर देखिए हमारा कमीशन जो है इट इज 10% ऑफ टेकिंग, मतलब 10% ऑफ सेल्स, एंड प्रॉफिट इज 15% ऑन सेल्स, मतलब 10 और 15 दोनों मिलाकर 25% ऑन सेल्स। 25% ऑन सेल्स मतलब कॉस्ट का कितना, 33.33% ऑन कॉस्ट। तो ये देखिए ना, ये 20% एंड 13.33, दैट इज 33.33% ऑन कॉस्ट ही तो हुआ, बस दोनों का परसेंटेज अलग अलग है। अरे समझा कि मैंने क्या कहा, जाने तो, चलो समझा, वेरी गुड। आइए यहां पर कीजिए आप ऐड, ऐड कमीशन टू ड्राइवर एंड कंडक्टर, कमीशन टू ड्राइवर एंड कंडक्टर ब्रैकेट में 77,760 इंटू 13.33%, बको कितना 10,368। देन ऐड प्रॉफिट ब्रैकेट में 77,760 इंटू 20% 15,000, 15,552। देयरफॉर टोटल टेकिंग 1,03,680, ये हो गया आपका टोटल टेकिंग 1,03,680, मतलब टोटल फेयर चार्जेस। एंड नाउ दिस फेयर चार्जेस टू बी डिवाइडेड बाय पैसेंजर किलोमीटर, सो यू गेट दी फेयर चार्जेस पर पैसेंजर किलोमीटर। हमको फाइंड आउट क्या करना था, prepare operating cost statement on a full year basis and also calculate the bus fare to be charged from each passenger per kilometer. So now write down passenger kilometer, passenger kilometer। अब एक working कीजिए आप, ये working note number 1। नाउ वर्किंग नोट नंबर 2, पैसेंजर किलोमीटर। देखिए गाड़ी की कैपेसिटी कितनी है, 40। ऑक्यूपेंसी कितनी है, कितने पैसेंजर हुआ गाड़ी में है, ऐसा दिया आप तो 32, 80% ऐसा दिया है क्या। अरे क्या पढ़ते बच्चे, चार नंबर हो गया। द बस विल मेक राउंड ट्रिप्स पर डे कैरिंग ऑन एन एवरेज 40 पैसेंजर्स इन ईच ट्रिप। गाड़ी की कैपेसिटी दी है, डायरेक्टली बोला कि 40 पैसेंजर हमेशा कैरी किए जाएंगे। सो देखिए गाड़ी में बैठ गए 40 पैसेंजर, ठीक है, वो गए पहले कितने 20 किलोमीटर, फिर वहां से गाड़ी फिर से भर के निकली, वापस उतने ही पैसेंजर उतना ही किलोमीटर आ गया। सो इनटू टू, ऐसा दिन में 3 बार हुआ, ऐसा महीने में 25 डेज, और ये 12 महीने चलते रहा। सो कितना पैसेंजर किलोमीटर आता है, इज इक्वल टू 14,40,000 पैसेंजर किलोमीटर। आप लिखते थे ना सिर्फ 40 × 20 × 2 × 3 × 25 × 12, ऐसा मत लिखिए, उसके आगे जो कॉस्ट यूनिट है ना ये लिखो, फिर समझेंगे वो क्या है करके। फोर्टीन लाख 40,000 पैसेंजर किलोमीटर, गॉट इट। सो हियर पैसेंजर किलोमीटर 14,40,000, देयरफॉर फेयर चार्जेस पर पैसेंजर
kilometer. It is 1,03,680 divided by 14,40,000. 14.4 lakh कर दिया हमने शॉर्ट में. कितना आया? 0.072. Is it? अब एक ही इसमें हमने ऑपरेटिंग कॉस्ट भी निकाल दिया और फेयर चार्जेस पर पैसेंजर किलोमीटर भी निकाल दिया. तो एक काम कर लीजिए, ऊपर का जो हमने स्टेटमेंट को हेडिंग दिया था ना, उसको थोड़ा सा अपडेट कर दीजिए. क्या लिखेंगे आप उसमें? आप ऑपरेटिंग कॉस्ट स्टेटमेंट एंड फेयर चार्जेस पर किलोमीटर. एक इसमें काम हो गया हमारा. गॉट इट? यहां पर ले ले सीजिए एक बार फिर से आखिरी वाला. देखिए, इस प्रॉब्लम में सबसे इंपॉर्टेंट था कि वो जो कमीशन है 10% ऑफ टेकिंग एंड योर प्रॉफिट 15% ऑफ टेकिंग. टेकिंग इज नथिंग बट इन दिस केस सेल्स, मतलब ये फेयर चार्जेस आएगा इस केस में. सो इट इज 10% 15% ऑफ द सेल्स, मतलब वो आपके नेट कॉस्ट का कितना परसेंटेज आएगा ये निकालना सबसे इंपॉर्टेंट था. इट वॉज वेरी सिंपल. कोई डाउट किसी को? नहीं? वेरी गुड. कम टू द नेक्स्ट, नंबर 4.